वी डोंट टॉक विद द पॉलिटिकल पार्टीज, ठीक है ना। तो वो पॉलिटिकल पार्टीज ने जो बातचीत करनी है गवर्नमेंट से करे, हमने तो कभी नहीं कहा कि हमने किसी से बातचीत करनी है। जो है पाक फौज के साथ बैठकर बात करने के लिए तैयार हैं। ज़रा ये भी बता दीजिएगा इसका कि आप क्या कहते हैं, आप लोग तैयार हैं उनके साथ बैठने के लिए? जी ठीक। मैं बैकवर्ड चला जाता हूँ। देखिए बातचीत जो है ना, इट इज़ फॉर दी गवर्नमेंट, वी डोंट टॉक विद द पॉलिटिकल पार्टीज, ठीक है ना। तो वो पॉलिटिकल पार्टीज ने जो बातचीत करनी है गवर्नमेंट से करे, हमने तो कभी नहीं कहा कि हमने किसी से बातचीत करनी।